हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बर्ड केयर चैनल और मैं हूं आपका दोस्त वसीम अहमद। प्यारे भाइयों, ब्रीडिंग सीज़न ऑन है और ब्रीडिंग सीज़न में बर्ड्स का ख्याल रखना, उनको अच्छी डाइट देना, उनकी डाइट का ख्याल रखना, उन्हें ब्रीडिंग के लिए तैयार करना, इसमें मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं जो हम आज जिस बारे में बात करेंगे वो है क्या कि हमने अपने बर्ड्स को ब्रीडिंग के लिए कैसे तैयार करना है। जैसा कि पता है आपको कि ब्रीडिंग सीज़न ऑन हो चुका है और ब्रीडिंग सीज़न में बर्ड्स के लिए मुख्तलिफ़ चीज़ें दी जाती हैं, जिसमें ग्रीन फूड और एग फूड और ब्रीडिंग पे लाने के लिए बर्ड्स को भुट्टा वगैरह और तमाम मेडिसन वगैरह, कुछ जो भी आप मामला जिस तरह आप करना चाहते हैं वो आप करते हैं। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ज़रूरी तौर पे करनी होती हैं। आज संडे का दिन और मौसम बड़ा खुशगवार, टेम्परेचर डे बाय डे डाउन होता हुआ मौसम लाहौर का बड़ा खुशगवार हो रहा है। ऐसे मौसम में बर्ड्स भी बड़े खुश होते हैं, गर्मी आस्ते आस्ते चली जाती है और अच्छा मौसम स्टार्ट हो जाता है। आज इस बारे में हम बात करेंगे कि बजरी को, किसी भी बर्ड्स को आपने टेम कैसे करना है और टेम करने के लिए आपने बर्ड्स को किस तरह ट्रीट करना है, ये इसमें कुछ बातों में आप बात करेंगे। जैसा कि आपको नज़र आ रहा है कि मेरे हाथ में ग्रीन फूड लूसन है और मैं आज अपने बर्ड्स को लूसन ऑफ़र करूँगा। इस पे पहले ऑलरेडी मैं लूसन के फ़ायदों के लिए एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ जो मेरे चैनल पे अवेलेबल है। जिस भाई ने इसके अफादियत के बारे में सुनना हो, समझना हो, वो आई बटन पे ऊपर लूसन वाली वीडियो अवेलेबल है, वो आए देखे और इन्जॉय करें। प्यारे भाइयों, जो बर्ड्स हैं, बजरी है, लव बर्ड है, ये इतना शाय नहीं है। लव बर्ड बजरी हैं, ये इतना मिक्स होने वाले बर्ड नहीं हैं, लेकिन आप इनसे प्यार करें तो ये आपसे भी प्यार करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने लूसन को अपनी कॉलोनी में डालने से पहले अपने हाथ पे रख के कॉलोनी में ऑफ़र कर दिया है और मेरे बर्ड खुद ब खुद मेरे हाथ पे बैठ के लूसन को एंजॉय कर रहे हैं, लूसन खा रहे हैं। एक दौर हुआ करता था कि जब बर्ड के पास आप जाते थे तो बर्ड डर के भागता था, लेकिन वक्त के साथ साथ उनको भी समझ आ जाती है, बड़ा समझदार और अक्लमंद बर्ड है कि कौन उनको चीज़ें, ये कौन सी चीज़ें उनको नुकसान देगी और कौन सी चीज़ें उनको फ़ायदा देंगी। ग्रीन फूड, एग फूड, इवन के सीड मिक्स, ये ऐसी चीज़ें जो बर्ड बड़े शौक़ से खाते हैं। और ग्रीन फूड आज बर्ड्स को दे रहा हूँ तो बर्ड ऑटोमेटिकली आके आपसे प्यार करते हुए, अपना प्यार आप पे ज़ाहिर करते हुए आपके पास आ जाते हैं, आपके हाथ पे बैठ के खाते हैं। आप बर्ड से प्यार करें, वो आपसे भी खुद ब खुद प्यार करते हैं और ये एक खूबसूरत सा प्यार का रिश्ता है जो बर्ड्स का आपके साथ और आपका बर्ड्स के साथ है। इसमें सिंपल सी बात यही है कि आप बर्ड्स को टाइम दें, उनका ख्याल रखें। ब्रीड तो हर कोई लेता है, लेकिन ब्रीड के साथ साथ अगर बर्ड आपके साथ मोहब्बत करे, इस तरह आपके हाथ पे बैठ के लूसन या ग्रीन फूड या कोई और चीज़ खाए तो बड़ा अच्छा लगता है, दिल को बड़ा सुकून मिलता है, दिल को बड़ी खुशी मिलती है कि आप जो बर्ड से प्यार कर रहे हैं तो उसका रिटर्न बर्ड भी आपको दे रहा है। इसमें कुछ बातें ऐसी हैं जो आपने आज जिसमें बारे में बताएंगे कि बर्ड्स को हैंड टेम कैसे किया जाता है। ये बड़े बर्ड है,
मेरे पास 1-2 सीज़न ब्रीड कर चुके हैं। आपने करना क्या है, जब भी ऐसी चीज़ लेनी है जो बर्ड बड़े शौक से खाता हो, वो चीज़ या आप ऐसे कह लें जैसे एग फूड है, ग्रीन फूड है, उबले हुए चावल है, आप अपने बर्ड के केज में जाएं, कॉलोनी में जाएं और अपने हाथ पे वो एग फूड, उबले हुए चावल या ग्रीन फूड रख लें और अपने हाथ को अपने बर्ड्स की तरफ कर दें। अगर आप बर्ड्स के साथ प्यार कर रहे हैं और उन्हें पता है कि आप ही डेली उनकी सीड मिक्स, उनको पानी वगैरह चेंज कर रहे हैं, उनका ख्याल रख रहे हैं, तो वो भी आपके पास आ जाएंगे, आपसे नहीं डरेंगे। जब वो सेटिस्फाई हो जाएंगे कि ये जो आदमी है, ये जो बंदा है, ये हमें नुकसान नहीं पहुंचाएगा, तो बर्ड्स ऑटोमेटिकली आपके हाथ पे आपके पास आ जाएंगे, आपके हाथ पे बैठ के चीज़ें खाएंगे, खुद भी इंजॉय करेंगे और आप भी खुश हो जाएंगे। आप बर्ड से प्यार करें, बर्ड आपसे प्यार करेगा, ये एक नेचुरली अमल है। और ऐसे बर्ड्स को अपने पास रखना, और मेरी हर बंदे की ख्वाहिश होती है कि ऐसे बर्ड्स आपके पास हों जो आपसे मायूस हो चुके हों, जो आपकी बात सुने। आप बर्ड से प्यार कर रहे हैं, ब्रीड तो हर कोई ले लेता है, ब्रीड का लेना कोई बड़ा इशू नहीं होता। आप बर्ड से प्यार करें, वो आपसे भी प्यार करेंगे। उनका ख्याल रखें बच्चों की तरह, वो आपका ख्याल रखेंगे बड़ों की तरह। बर्ड्स को टाइम दें और बर्ड्स का ख्याल रखें, क्योंकि बर्ड्स बेज़ुबान हैं, वो बोल नहीं सकते। आपको उनको उनकी हरकत से जज करना है कि उनको कोई इशू है या कोई मसला है जो आपने दूर करना है उसका। अगर आप उसका मसला मसाइल दूर नहीं करेंगे तो परेशानी में रहेंगे आप। अपना और अपने बर्ड्स का खूब ख्याल रखें। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, और जिन भाइयों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब भी करें। अगर किसी भाई को कोई सवाल पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में सवाल पूछे, इंशाल्लाह मैं उसको उसका रिप्लाई कर दूंगा। अपना और अपने बर्ड्स का खूब ख्याल रखें। इसके अलावा अगर आप चाह रहे हैं किसी टॉपिक पे वीडियो बनवाना तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं, मैं उस बारे में वीडियो बना दूंगा जो आपके लिए ज़रूरी है या आपको चाहिए कि इस टॉपिक पे वीडियो बननी चाहिए, तो उस टॉपिक पे वीडियो बना के आपके लिए मैं शेयर कर दूंगा। अपना और अपने बर्ड्स का खूब ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।